तो दोस्तों ने आपने जैसा कि आपने देखा ही ये धुआं दे रहा है, तो दोस्तों इसमें कमी क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों कमी बिल्कुल सिंपल सी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों हमें पहले चेक क्या करना है, थोड़ा सा जगह कम है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। तो दोस्तों पहले हमें इसका चेक करने के लिए आपको पहले व्हील को घुमाना होगा, तो जिससे कि हमें पता चले कि हमारा जो सीआर होती हैं दोस्तों, ये सीआर ख़राब मतलब पकड़ नहीं रही, यानी जाम नहीं है। तो दोस्तों इसके बाद हमारा जो नोजल है ये भी सही है। क्या होता है कभी कभी जो हमारा नोजल स्प्रे नहीं देता, तो ये समस्या हमारी आ जाती है। तो दोस्तों इसमें ये तो नहीं है, अब हमारी और इंजन में कोई दिक्कत नहीं है। तो समस्या दोस्तों आ रही है हमारे पंखे में। तो मैं आपको दोस्तों ये थोड़ा सा जगह कम होने के कारण दिक्कत आ रही है। देखिए दोस्तों धुआं की पोजीशन, दोस्तों इसमें आ रही समस्या देखिए दोस्तों गौर से। ये जो हमारी वायरिंग है दोस्तों, ये देखिए सड़क आई है, ये अंदर बाहर अंदर आ गया है। तो दोस्तों ये समस्या कहाँ आ रही है, मतलब जैसे जब हमारी वायरिंग टूट जाती है, मैं आपको खोल के दिखा दूंगा इसमें कि वायरिंग हमारी टूटी है कि नहीं। मतलब ये टूटी है, देखिए दोस्तों ये निकल आई है साफ्ट, आप देख सकते हैं ना दोस्तों, साफ्ट निकल आई है, पीछे आगे आ गई है। तो दोस्तों आगे साफ्ट जब वायरिंग टूट गई है तो इसमें समस्या कहाँ आई है, तो जो हमारा इम्पेलर होता है ये बॉडी में मतलब टकराने लगा है। तो इसीलिए हमारी जो ये तेल की ज़्यादा उठा रहा है और लोड इंजन ले रहा है। तो दोस्तों हम इसको खोलते हैं और आप, तो दोस्तों हमने पंखों को अलग कर लिया है। अब दोस्तों एक बार हम इंजन को एक बार स्टार्ट करके आपको दिखा दें कि आपके दिमाग में ये ना रहे कि इंजन ख़राब है। हम पंखे की पोजीशन भी आपको दिखाते हैं। तो आपको दोस्तों बताया था ना कि पंखा का ख़राब था, तो ले स्टार्ट करा भैया। वह है वायरिंग। दोस्तों हम इंजन को स्टार्ट कर रहे हैं, इसके बाद आपको दिखा दें कि इंजन में दोस्तों हमारी कोई समस्या नहीं। मेन सीआर होती हैं जो हमारी ठीक है, नोजल हमारा सही है, तो तेल ज़्यादा खाने की कोई दिक्कत ही नहीं है। एकदम आ गई ना समस्या दोस्तों ये। देख सकते हैं दोस्तों, बंद अब बिल्कुल बंद हो गई है। तो दोस्तों हम ले चलते हैं आपको पंखे की ओर। तो दोस्तों अब समस्या इसमें आ रही है पंखे में, अब आप गौर से अगर देखो, मैंने बताया था कि जो हमारा ये देखिए दोस्तों, इसको थोड़ा सा ये देखिए सड़क आया है, ये अंदर बाहर अंदर तरफ आ गया। आप इम्पेलर देख सकते हैं, ये देखिए दोस्तों इम्पेलर बिल्कुल बॉडी से टकरा रहा है, मतलब जो हमारा इम्पेलर है ये इसमें टकरा रहा है पल्ला में। तो दोस्तों ये पल्ले में टकराने के कारण है, देखिए दोस्तों इसमें एक भी गैप नहीं बचा। तो चलिए दोस्तों मैं इसको खोल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि इम्पेलर हमारा कितना ख़राब हो चुका है। चलिए दोस्तों, ठीक दोस्तों मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। दोस्तों पार्टी के पास टाइम कम था, इसीलिए मैं पंखे का वीडियो नहीं बना पाऊँगा दोस्तों। तो मैं अगला वीडियो आपको पंखे का फुल रिपेयरिंग का दोस्तों दे दूँगा मैं। तो दोस्तों मैं अगला वीडियो दे दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी टाइम कम होने के कारण थोड़ा सा समस्या आ रही थी, सो